जाएगा इसमें। अच्छा, सेंसर शॉर्ट करा रहे हैं आप। देखिए सर, इसमें आ गया अलार्म। हाँ, स्टेशन मास्टर रूम अच्छा आ गया। साउंडर एक्टिवेट हुआ, आपको एक टैग पढ़ना है। कहाँ से आया है? लिखा है L1 MM और SM रूम। SM रूम मतलब आपका रूम से कोई चीज़ एक्टिवेट हुआ है, ये एक्टिवेट हुआ है ना सर? इसको रीसेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? लेवल 2 ऐसे पासवर्ड जाएंगे 4 बार 2, फिर रीसेट को प्रेस करके रखेंगे, छोड़ेंगे। अच्छा, मतलब पहले आपको जाना पड़ेगा मेनू और एक बार मेनू, देन पासवर्ड पूछेगा, 4 बार 2 लगाना। 4 बार 2 लगाना वो L2 लिखा हुआ है, मतलब 2-4 बार दबाना है ना? वही पासवर्ड। फिर उसको रीसेट थोड़ा टाइम दबा के रखना है, फिर छोड़ देना है। है। 2-3 गिनने तक छोड़ देना है बस आपका काम इतना ही है। इसके बाद बता देना है इन्फॉर्मेशन देना कि है। बच गया था, इसके अलावा और कुछ नहीं। ये वाला चीज़ बाकी SM को भी बता दीजिएगा कि कभी ऐसा बजा तो आपको ध्यान रखना है, नहीं तो फिर क्या होगा, हल्ला होते रहेगा। स्टार्टिंग में जब बजाया हम लोग तखनिए समझ गए। इसके बाद 2 में वो 4 बार नहीं करेगा। हाँ, जो सर ये एक्सेप्ट के लिए आपको मेनू में एक बार मेनू में एक बार दबाने से क्या आ जाएगा, इसको पासवर्ड और एक बार रीसेट। पासवर्ड मीनू दबाए, आप एक बार मीनू से कर यही लीजिए। कर लेंगे, सोनू से कराइए ना। वो ठीक है। जब मीनू दबाएंगे L2 आएगा, 2 बार मीनू दबाना पड़ेगा, फिर 4 बार पासवर्ड दबा के आप रीसेट कर देंगे। हाँ। एक बार आओ। हाँ, अब 4 दबा के रख 2 बार 2-3 सेकंड तक। फिर से लेना होगा। इन्हीं को रीसेट करने के लिए उसको दबा के रखिए। थोड़ा रखिए ना जी, 5-6 गिन लीजिएगा। थोड़ा टाइम दबा मतलब 4-5 गिन, समझ रहे हैं? नहीं, समझ लीजिए कि दबा के 5 गिनना है, कन्फ्यूजन खत्म हो जाएगा। ठीक है, दबा के 5 गिनना। हम लोग नीचे जाके एक बार टेस्ट करवा लेंगे। ठीक है, वो फाइनली कर लेना।